નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન માં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ 9 વિષય હિન્દી ના પાઠ 22 ના સાથે સોલ્યુશન વિશે ચર્ચા કરીશું જો ચેનલ માં નવા હોય તો ચેનલ સબ્સ્ક્રાઇબ કરજો જેથી આવી તમામ માહિતી મળતી રહે પ્રશ્ન 1 એક એક વાક્ય માં ઉત્તર દીજીએ પેલું બાર બાર કોણ ગરજતા હે બાર બાર સમુદ્ર ગરજતા હે બીજો प्रकृति के तत्व क्या पूछ रहे हैं प्रकृति के तत्व पूछ रहे हैं कि वीरों का वसन कैसा होना चाहिए बदु वसुधा में क्या परिवर्तन आया वसुधा रूपी वसुधा कारोथ कवित्री कुरुक्षेत्र से क्या कहते हैं? कवि कुरुक्षेत्र से कहते हैं कि तुम जाकर देशवासियों को अपने अनंत अनुभव के बारे में बताओ

આ પેજ ખોલતા દરેક ધોરણો જોવા મળશે કોઈ પણ ધોરણ પર ક્લિક કરવાથી તેમના વિષય જોવા મળશે વિષય પર ક્લિક કરવાથી તેમના પાઠ જોવા મળશે પાઠ પર ક્લિક કરવાથી પાઠની સમજૂતી સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સ્વધ્યન પોથી સોલ્યુશન અને અભ્યાસ સોલ્યુશનો જોવા મળશે વિડીયોને આગળ વધારતા પ્રશ્ન બે નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે દો તીન વાક્ય મેં ઉત્તર લખીએ પેલું વિરોકા કેસા હો વસંત એસા કોણ કોણ પૂછ રહે હૈ का कैसा हो वसन ऐसा हिमालय पर्वत सागर पूर्व पश्चिम दिशाएं पृथ्वी और आकाश तथा क्षितिज भी यही प्रश्न पूछ रहे हैं। बीजो कह दे अतीत अब मौन त्याग ऐसा कवित्री ने क्यों कहा है देश के इतिहास में वीरता और पराक्रम दिखाने वाले अनेक शूरवीर हो गए हैं। इनसे हमें अपनी स्वाधीनता और गौरव की रक्षा के लिए बलिदान लेने का पाठ सीखते हैं इसलिए कवित्री ने कह दे अतीत अब मोन त्याग ऐसा कहा है के आधार पर कवित्री ने वीरों का वसंत बताया है हनुमान द्वारा लंका को जलाना कुरुक्षेत्र में महाभारत युद्ध हल्दीघाटी में राणा प्रताप तथा सम्राट अकबर युद, द्वारा युद्ध तानाजी द्वारा सिंहगढ़ गढ़ विजय हमारे इतिहास की बहुत प्रेरक घटनाएं हैं इन्हीं के आधार पर कवित्री ने वीरो का वसंत कैसा हो यह बताया है प्रश्न तरह निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर विस्तार से लिखिए वीरों का कैसा है वसंत इस पंक्ति को अपने शब्द का कविता में आधार पर समझाइए वसंत ऋतु चारों तरफ बिखरे अपने प्राकृतिक सौंदर्य के कारण सबसे सुंदर ऋतु मानी जाती है सुंदर सुगंधित और रंग रंग फूल भोरे का गुंजन रंग बिरंगी उड़ती तितलिया और सुहावनी हवा से ऋतु की विशेषताएं हैं परंतु यहां वीरों का वसंत नहीं है वीरों का वसंत वह है जिसमें स्वतंत्रता और स्वाभिमान के लिए संघर्ष होता है चोरों का वसंत वह है जिसमें अन्याय और अधर्म का नाश करने के लिए शुरबिर हंसते हंसते अपना बलिदान देते हैं बीजू हल्दी घाटी और सिंहगढ़ से कवित्री का क्या तात्पर्य है आज सवाल वीडियो ने पोस्ट कर वाची सको छो तीजू हे कलम बंदी स्वच्छंद नहीं संदर्भ समझाए यू